क्या आप जानते हैं कि अकेले किटन को भी एक साथी की जरूरत होती है? आइए बात करते हैं सिंगल किटन सिंड्रोम की। और यह वो नहीं है जो आप सोच रहे हैं। अगर आपने कभी सिर्फ एक ही बिल्ली का बच्चा पाला हो तो शायद आपने कुछ अजीब महसूस किया हो। वह खेलते समय ज्यादा जोर से काटता है, पंजे मार देता है और रात के 2 बजे ऐसे पागल हो जाता है जैसे 3 कप कॉफी पीकर आया हो। ज्यादातर लोग सोचते हैं कि उनकी बिल्ली बस शरारती है, लेकिन असली वजह बहुत आसान है। उसे कभी किसी ने खेल के नियम सिखाए ही नहीं। जब बिल्ली के बच्चे अपने भाई बहनों के साथ बड़े होते हैं तो वे कैट स्कूल में होते हैं। अगर एक ज्यादा जोर से काट ले तो दूसरा चीख कर अलग हो जाता है। इसी तरह वे सीखते हैं कि कितना